मोशन बैकग्राउंड एक ऐसी चीज है जो आपकी वीडियो में होगी तो आपकी वीडियो की प्रेजेंटेशन को नेक्स्ट लेवल तक लेकर जा सकती है। ठीक उसी प्रकार अगर आपके वीडियो में अगर साउंड इफेक्ट्स होगी तो आपकी वीडियो की प्रेजेंटेशन और भी इंगेजिंग हो जाएगी, जिससे आपकी वीडियो व्यूअर को देखने में बहुत ही ज्यादा मजा आएगा और आपकी व्यूअर बोर भी नहीं होगी। अगर आपको भी डिकोडिंग वाईटी और CS टेक वाले जैसे साउंड इफेक्ट्स नहीं मिल रहे हैं और अगर मिल भी रहे हैं तो CS टेक वाले और डिकोडिंग वाईटी जैसे नहीं मिल रहे हैं तो डोंट वरी ब्रदर्स एंड माई सिस्टर्स, आपको कहीं भी जाने की जरूरत नहीं है। इस वीडियो में मैं आपको 100+ साउंड इफेक्ट्स प्रोवाइड कर रहा हूँ, वो भी नो कॉपीराइट्स वाले। आप उसे इजिली अपने वीडियो में यूज कर सकते हो और लास्ट में आपको बोनस दूंगा, तो लास्ट तक वीडियो को वॉच करना। 1 डे रिसर्च करने के बाद में आपके लिए साउंड इफेक्ट्स की ड्राइव करके मैंने रख रखी है, जिसमें आपको मिल जाएंगे 100 टाइप्स के साउंड इफेक्ट्स। फॉर एग्जाम्पल पॉप अप, क्लिक, हुज एंड टाइपिंग एंड मेनी साउंड इफेक्ट्स। ये सब साउंड इफेक्ट्स का ड्राइव लिंक आपको मेरे इंस्टाग्राम के बायो में मिल जाएगा। आप लोग वहां से इजिली उसे डाउनलोड कर सकते हो। और हाँ, आपको मेरे इंस्टाग्राम का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो अब बारी आती है बोनस की। आपको भी अपने वीडियो में यूज करने के लिए एल्गोरो एंड CS टेक वाले जैसे नॉन कॉपीराइट सॉन्ग चाहिए। फॉर एग्जाम्पल ड्रामेटिक सॉन्ग, साइंस डॉक्यूमेंट्री सॉन्ग्स, साइंस एंड टेक्नोलॉजी सॉन्ग, कटिंग क्लॉथ सॉन्ग एक्सेट्रा। और ये सब भी नॉन कॉपीराइट सॉन्ग में आपके लिए ड्राइव बनाकर रख रखी है, बट वो ड्राइव आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। तो जल्दी से जाकर मेरे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लो। टेलीग्राम चैनल का भी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ओके, अब आपके पास साउंड इफेक्ट्स एंड नॉन कॉपीराइट सॉन्ग तो आ गए, बट आपको इसको यूज कैसे करनी है ये पता ही नहीं होगा तो ये सब लेने से फायदा ही क्या। तो देखो, अगर तुम चाहते हो इस पर भी एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊं तो कमेंट में सिर्फ लिख दो, यस ब्रदर मेक अ वीडियो ऑन दिस।